इंजन को क्रैंकिंग किया जा रहा है, देख सकते हैं। इंजन क्रैंकिंग होने का बावजूद भी स्टार्ट नहीं हो रहा है, और क्यों स्टार्ट नहीं हो रहा है वो आगे दिखाऊंगा। और देख सकते हैं इसमें आपका जो स्कैनर लगा हुआ है, स्कैनर में देखिए रेल प्रेशर को देख रहा हूँ, रेल प्रेशर भी जनरेट नहीं हो रहा है। और इसका डिटेल आपको आगे बताऊंगा, क्या फॉल्ट है क्या नहीं है, क्या प्रॉब्लम हुआ, डिटेल एक एक करके आपको दिखाऊंगा। आप देखते रहिए वीडियो। इंजेक्टर टेस्ट करेंगे, 28629538 का इंजेक्टर है। और इसमें प्रॉब्लम रहा था, गाड़ी स्टार्टिंग प्रॉब्लम रहा था, कभी कभार स्टार्ट हो रहा है धक्का मारने से। और इसका देखिए टेस्ट करेंगे, इसका क्या फॉल्ट है आपको दिखाता हूँ। देखिए मशीन रीड किया हूँ, और ये इंजेक्टर का देखिए रीड किया हूँ, ये टोटल देखिए रिटर्न कैसे फिक दे रहा है, आप देख सकते हैं। देखिए देख सकते हैं रिटर्न कितना दूर से फिक रहा है। देखिए ये जो रिटर्न फिक रहा है, देखिए 93 रिटर्न हो जा रहा है, जिसको बोलते हैं लीक टेस्ट। जो लीक टेस्ट होगा, लीक टेस्ट में 92 समथिंग ऐसा आ रहा है, देख सकते हैं जो लीक टेस्ट है। और गाड़ी का जो स्टार्टिंग प्रॉब्लम क्यों हो रहा है, देखिए ये जो लीक टेस्ट हुआ, लीक टेस्ट 92.3, मतलब ये जो लीक होना चाहिए, लीक नहीं होना चाहिए, ये 5 से 10 का अंदर होना चाहिए। ये देखिए लीक टेस्ट माने 92.3। और इसको आगे और भी आपको दिखाता हूँ, यस कर देता हूँ, क्वालिफाई लीकेज। इसका बैक जो रिटर्न है, रिटर्न का भी क्या आ रहा है आप देखेंगे। ये रिटर्न भी आप देख सकते हैं। देखिए ये पोजीशन देखिए, और इधर स्प्रे पोजीशन देख सकते हैं। देखिए उसका जो बैक आ रहा है, जो बैक 247 करीब आ रहा है बैक, देखिए 247। और ये जो इंजेक्टर है 28629538 का इंजेक्टर है। ये जो इंजेक्टर देख सकते हैं, तीनों इंजेक्टर खराब है। 28629538 का तीनों इंजेक्टर खराब है। 3 1 4 चारों इंजेक्टर खराब है। इसी से कंफर्म हो जाएंगे आप, बैक लीक टेस्ट और बैक टेस्ट में इंजेक्टर ख़राब हो गया बोल। इंजेक्टर टेस्ट रिपोर्ट में ख़राब है, तो इसीलिए इसको खोल के रिपेयरिंग करना है। 4 इंजेक्टर का रिपेयरिंग है। और ये अशोक लैंड इकोमेट गाड़ी है BS6 का, और इसी में अभी इंजेक्टर को ओपन कर रहे हैं, देख सकते हैं। और हमेशा टॉर्क का इस्तेमाल कर रहे हैं इसमें, क्या ना, टॉर्क में टाइट भी करना है, खोलना भी है, दोनों करने से टॉर्क का बैलेंस एक्यूरेसी रहता है ज़्यादातर। और इसमें देखिए उसका कंट्रोल वेल है पूरा, नोजल का भी देखिए, नोजल का कंडीशन। और ये कंट्रोल वेल पूरा देख सकते हैं, पूरा ख़राब हो गया है। क्या ना, रिटर्न एक्सेस आ रहा है, बैग जितना लीक बैग दोनों एक्सेस हो गए। ये कंट्रोल वेल पूरा डैमेज है। और इसमें हम लोग नया कंट्रोल वेल डालना है, नया ओरिजिनल। और नया ओरिजिनल कंट्रोल वेल, उसका पार्ट नंबर क्या है वो भी आपको बता देता हूँ। इसका जो पार्ट नंबर है 28278897 का कंट्रोल वेल पार्ट नंबर है। और इसमें जो इंजेक्ट नोजल लगता है, नोजल का भी पार्ट नंबर है 28629540 का नोजल लगता है, देख सकते हैं। और इसी को फिट करना है। और हमेशा नोजल को थोड़ा प्रेस करके रखना है, जो कि थोड़ा अनबैलेंस ना हो, नाले टूट जाएगा पिन। और इसमें टॉर्क जो करना है, पहले 40 टॉर्क करना है, उसके बाद फाइनल टॉर्क 50 मारना है। क्या ना, नॉर्मल में 40 टॉर्क करना है न्यूटन, और फाइनल में 50 न्यूटन मारना है। और फिटिंग हुआ है वो भी टेस्ट करेंगे। इंजेक्टर टेस्ट हो गए, देख सकते हैं, पूरा फाइनल रिजल्ट आपको दिखाऊंगा। पूरा ओके है इंजेक्टर, देख सकते हैं। टेस्ट होने के बाद आपका इंजेक्टर लेके आ गए, देखिए उसको फिट कर दे रहा है। और फिट करने का टाइम पहले आप इंजन को क्रैंकिंग करके
प्रेशर जनरेट करना है तो उसको एयर निकलना है विदाउट कपलर में। आप इलेक्ट्रिकल का कोई कपलर कनेक्ट नहीं करेंगे, पहले एयर निकलना है चारों का अच्छा से, तब कपलर उसका बाद फिट करना है लास्ट में। पहले कोई भी कपलर नहीं लगाना है, पहले एयर लॉक हो जाएगा इंजेक्टर। डेल्फी का यही एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। कभी भी आप ये करेंगे, थोड़ा हैंडपम्प में प्रेशर करेंगे, तब थोड़ा क्रैंकिंग करेंगे तो एयर निकल जाएगा, और उसका बाद प्रेशर थोड़ा बना लेंगे। बनाने का बाद कपलर लगाना है, ये ध्यान रखें, नाले फिर इंजेक्टर लॉक होने का चांसेस रहेगा। और अभी देख रहे हैं सब फिट कर दे रहा है, सब फिट कर दे रहा है। क्या ना, अभी जो इंजेक्टर बैक लीक का प्रॉब्लम सॉर्ट आउट होगा, गाड़ी एक सेल्फ में स्टार्ट हो जाएगी। आपको दिखाऊंगा, एक सेल पे गाड़ी स्टार्ट हो जाएगा। और इसमें और एक बात आपको बताता हूँ, ये जो रेल का प्रेशर क्यों नहीं दे रहा था, इंजेक्टर जब बैक लीक एक्सेस मार रहा था तो रेल प्रेशर जो जनरेट कर रहा है वो जनरेट नहीं हो पा रहा है, ये तो रिटर्न में फीक दे रहा है। यही है कंप्लेन नोजल के फॉल्ट का। और देखिए अभी इंजन स्टार्ट है, ओके हो गए।